मार्स बर्ड सुसाइड जातिंगा असम। जातिंगा असम के बोरवेल पहाड़ियों की तलघटी में बसा हुआ है। यह एक बेहद खूबसूरत गांव है, पर हर साल मानसून के मौसम में यहाँ कुछ ऐसा घटता है जिसकी गुत्थी अभी तक कोई नहीं सुलझा पाया है। सितंबर और अक्टूबर महीने के बीच यहाँ बहुत से प्रवासी पक्षी आते हैं और बहुत स्पीड से उड़ते हुए आते हैं और पेड़ों और पहाड़ों से टकराकर अपनी जान गंवा देते हैं। हर साल ऐसा होता है, पर ऐसा होने का कारण अभी तक कोई समझ नहीं पाया है। यह एक रहस्यमयी घटना है। यह जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।